रहमतुल्लाहि व लबरक हज़रत इब्ने इसहाक बयान करते हैं कि जब अनसार हुजूर नबी करीम सल्लम से बैठ करके मदीना आए तो मदीना में इस्लाम पैरने लगा लेकिन फिर भी अनसार के कुछ मुशरिक लोग अपने दीन पर बाकी थे जिनमें एक उम्र बिन जमुहा भी थे उनके बेटे हज़रत माज रजी अल्लाह हज़ूर सल्लम के हाथ पर बैत कर चुके थे हजरत उम्र बिन जमो कबीला सलमा के सरदारों और मुजस लोगों में से थे उन्होंने मुजस लोगों के दस्तूर के मुताबिक अपने घर में लकड़ी का एक बुत रखा था जिसे मनात कहते थे इसे वो अपना माबू समझते और उसे पाक साफ रखते जब बनुसम के चंद जवान हजरत माज बिन जबल और हजरत माज बिन उमरों जो कि मुसलमान हो गए थे उनके साथ हजरत उमरों के इस बुद्ध के पास जाते और उसे उठाकर बनुसलमा के किसी गंदगी वाले कड़े में पहन देते सुबह को हजरत उम्र शोर मचाते और कहते कि तुम्हारा नाश हो आज रात किसी ने हमारे महबूत पर दराजी की है तेरे उसे तलाश करने चल पड़ते जब वो बुत मिल जाता तो उसे धोकर पाक साफ करके खुशबू लगा लेते थे और फिर कहते थे अल्लाह की कसम अगर मुझे ये पता चल जाए कि किसने तेरे साथ ऐसा किया है तो मैं उसे ज़रूर जलील करूँगा शाम को जब हजरत उम्र सो जाते तो वो नौजवान फिर उस बुत के साथ इसी तरह हरकत करते जब उन्होंने कई दफ़ा ये हरकत की तो एक दिन उन्होंने उसे गड़े से निकाल कर धोया उसे पाक साफ करके खुशबू लगाई और फिर अपनी तलवार लाकर उसके गले में लटका दी और उस बुत से कहा अल्लाह की कसम मुझे पता नहीं चल सका कि तुम्हारे साथ ये गुस्ताखी कौन करता है अगर तेरे में कुछ हिम्मत है तो ये तलवार तेरे पास है इसके ज़रिए अपनी हिफाजत कर लेना चुनाचे शाम को जब वो सो गए तो उन जवानों ने जब ये देखा कि आज तो बुद्ध के गले में तलवार लटकी हुई है तो उन्होंने तलवार समेत उसे उठाया और एक मरे हुए कुत्ते के साथ बांध दिया और फिर उसे बनु सलमा के इलाके में किसी गंदगी वाली जगह पर फेंक दिया सुबह को हजरत उम्र बिन जमुहा को वो बुत अपनी जगह ना मिला तो वो उसकी तलाश में निकले और उसे उस जगह मुर्दा कुत्ते के साथ बंधा हुआ पाया जब उन्होंने इस बुत को इस हाल में देखा तो उस बुत की सारी हकीकत उन्हें नज़र आ गई कि ये बुत अपनी भी हिफाजत नहीं कर सकता उसके बाद उसके कौम के मुसलमानों ने उससे बात की तो वो अल्लाह के फजल से मुसलमान हो गए और बड़े अच्छे मुसलमान साबित हुए